चलो ये बिल्ला देखो वेट कर रहा था मेरे, इसको कटोरी भर के दूध दिया, बट अभी ये पता नहीं क्या इसको हो गया है, गायब रहता है। ठंड लग रही है इसको, उस पर नहीं बैठ रहा। इसके लिए अब मैं खोल के जाऊंगा ये दरवाज़ा। इसको क्लोजली देखो, ये क्या देख रहा है, इसकी तबीयत ठीक नहीं है। मैं तो अपनी चाय बना रहा हूँ, अभी 8:30 हो रहे हैं। मेकिंग माई टी, कुकिंग माई टी, स्टार्टिंग माई डे, इट्स ऑल मेसी, बट लास्ट नाइट आई एट सांभर एंड इडली। हाँ क्या है इसको, चलो क्लोजली देखता हूँ मैं। दिस इज मी, आई एम गेटिंग रेडी टू गो टू फेच मिल्क फॉर होल डे। क्या देख रहा है, क्यों ये कहाँ देख रहा है ये सब कुछ? समथिंग इज रॉन्ग, समथिंग इज रॉन्ग। क्या क्या देख रहा है, क्या हो गया तेरे को, क्या हो गया? व्हाट्स द मैटर, व्हाई यू नॉट ड्रिंकिंग मिल्क? आई डोंट वांट टू टच इट, बिकॉज टच किया तो ये फिर भाग जाएगा। क्या हो गया मिस्टर, क्या कहाँ देख कर रहा है ये? व्हाट इज गोइंग ऑन? यहाँ देखता हूँ, ये क्या देख रहा है? अब उधर देख रहा है, ठंड लग रही है तो हाँ इसको ठंड लग रही है। या आई थिंक इज फीलिंग कोल्ड। आई प्रिपेयर समथिंग, prepare some bed for him. चलो, मे बी समटाइम्स आई फील इज गोइंग आफ्टर कैट्स नाउ। 3-4 बिल्लियाँ रहती हैं और वो लड़के भाग जाते हैं ना, ये तो डिजायर टू प्रोक्रिएट इज सर्चिंग फॉर बिल्ली। समथिंग इज रॉन्ग। चलो leave it, let me make my tea. Oh, my tea is almost ready and the birds also have come. Look, let me show the birds. देखो बर्ड्स आनी चालू हो गई। क्या हो गया, अभी सिंगल चिड़िया बाकी उड़ गई। हाँ बस देखो, दूसरी आई, तीसरी देखो अभी इकट्ठी आई, फ्लॉक में आई। क्यों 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 क्यों? आई फील हैप्पी। हाँ देखो कितनी सारी आ गई, कितनी सारी। सो ये चिड़िया और ये बिल्ला। सो आई एम बिजी इन my birds and my billa and my tea and me. Okay, that's me. Let me, chalo.